नमस्ते दोस्तों, आज सभी लोगों के लिए जय चामुंडा IT वर्ल्ड में स्वागत है। आज मैं आपको कैट 6 केबल क्रिम्पिंग करना दिखा रहा हूं। तो पहले क्रिम्पिंग टूल लीजिए और कभी भी पहले जो हिस्सा रहता है उसको काट लीजिए ताकि केबल सही से लेवल पे आ जाए। और स्लीविंग टूल लेके फर्स्ट लेयर ऑफ PVC आपको स्लीव करना पड़ता है। बाद में जो PVC डिवाइडर अंदर रहता है उसको आप सेपरेट करके क्रिम्पिंग टूल से काट सकते हैं, या फिर आप कोई सीजर गीजर है वो लेके काट सकते हैं। तो बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो थ्रेड रहता है वो PVC स्लीवर को स्लीव करने के लिए, वो थ्रेड अगर हम लोग सही से स्लीव किया तो वो थ्रेड को काट सकते हैं, काटना ही पड़ेगा। तो नेक्स्ट, तो अभी जितना भी 4 पेयर ऑफ केबल्स है, ऑरेंज, ग्रीन, ब्लू और ब्राउन, इसको आप सेपरेट कर लीजिए और सबको अनबाइंड करके उसको सीधा कर लीजिए। सभी केबल को इस तरह से ऑरेंज वाइट, ग्रीन वाइट, उसके बाद देखिए ग्रीन वाइट, ग्रीन, वाइट ऑफ ब्राउन, वाइट, और लास्ट में वाइट ऑफ ब्लू। सभी केबल को आप अनबाइंड करके पूरा सीधा कर लीजिए, टेढ़े मेढ़े को सीधा कर लीजिए। उसके बाद इसको हम कलर कोड के हिसाब से अरेंज करना पड़ता है। पहले वाइट ऑफ ऑरेंज, पहले आप देख सकते हैं वाइट ऑफ ऑरेंज है, उसके बाद ऑरेंज रखा हूँ, बाद में वाइट ऑफ ग्रीन, ब्लू, और उसके बाद वाइट ऑफ ब्लू, बाद में ग्रीन, और लास्टली वाइट ऑफ ब्राउन। तो सीधे तरीके से रखिए, सभी एक यूनिफॉर्म लाइन में रहना चाहिए। सीधे रखिए, आप देख सकते हैं वाइट ऑफ ऑरेंज, वाइट ऑफ ग्रीन ब्लू, वाइट ऑफ ब्लू ग्रीन, और वाइट ऑफ ब्राउन। वापस रिपीट किया और क्रिम्पिंग टूल लेके उसको सीधा सीधा काट दीजिए। सभी एक लेवल पे रहना चाहिए। दिखा देता हूँ एक बार। ये हम लोग डीलिंग का केबल यूज कर रहे हैं, और उसके बाद RJ45 कनेक्टर, जिसका जो लॉकिंग का रहता है वो नीचे हिस्से में रखना, और जो केबल इनसाइड जाता है उसको आप अपने फेस करके रखना है। जब भी आप केबल इंसर्ट करते हो इनसाइड RJ45 कनेक्टर अंदर, एक बार चेक कर लीजिए पूरा केबल कॉर्नर पे है, और रख के ट्रिम कर दीजिए। और नोट कीजिए जो PVC पहले लेयर रहता है वो अंदर RJ45 कनेक्टर के अंदर पूरा जाना है। थैंक यू सबको। Nice.